أبد مالي رجالونك تحب اللي يحبونك على What is the reason कि आज हम लोग यहाँ पे एक साथ जमा हुए हैं? पॉल्यूशन करने के लिए, में इजाफा के लिए, नया सीखने के लिए, नया सीखने के लिए, एंजॉयमेंट दिलाने के लिए। एंजॉयमेंट दिलाने के लिए। مالي رجالونك تحب اللي يحبونك على الطاعة. सर आप कौन है? आप कौन है जी? कौन है आप? सर आप अपनी शादी से रिकवर हो गए? कुरान की ऐसी कौन सी सूरत है जिसमें 2 बार बिस्मिल्लाह आती है? सूरह नमल। सूरह नमल। वेरी गुड आंसर। فؤادي ما عرف غيا فقير هادي ايدي على الحال شافوني